श्रीमद होम रेमेडीज़ में आपका स्वागत है। और हम आपको बताएंगे कि जो खांसी की दवा है ये एक्चुअली में समझ लीजिए एक मीठा जहर है। आप पूछेंगे कैसे? यदि आप कभी खांसी का दवा लेते हैं तो वहाँ पे आप ध्यान से पढ़िएगा। आप हाल ही में लंदन में BMJ केस रिपोर्ट के अनुसार भारत में 14 साल की एक स्वस्थ लड़की ने खांसी से राहत पाने के लिए कफ सिरप का प्रयोग किया और दवा लेने के बाद उसकी याददाश्त कमज़ोर हो गई। सर्दियों में अक्सर आप सभी लोगों का गला खराब हो जाता है, तो इसके लिए आप तुरंत से क्या करते हैं? कफ सिरप वाली दवाइयाँ पीते हैं जो आपको कुछ पल खांसी से राहत दे देती है। लेकिन आप इस बात को सुनकर हैरान हो सकते हैं कि ये कफ सिरप एक मीठा जहर भी है। हाल ही में इसके कुछ चौंकाने वाले तथ्य सामने आए हैं, तो ये आपके लिए जानना बेहद महत्वपूर्ण है ताकि आप इस जहर से अपना बचाव कर सकें। कफ सिरप वाली दवाओं में कोडीन होता है जो सीधा आपकी याददाश्त को खत्म कर सकता है। सर्दी में होने वाली खांसी की दवाओं से परहेज करने की सख्त ज़रूरत होती है। अक्सर मेडिकल स्टोर में कोडीन वाली दवाओं को ही रखा जाता है जो खांसी से राहत कम देती है और खतरा अधिक देती है। तो कोडीन का सेवन करने से त्वचा में खुजली, सांस लेने की बीमारी और पाचन तंत्र खराब हो सकता है। तो जानकारी के अनुसार कोडीन एक ऐसा मीठा जहर होता है जो पहले इंसान में नशा लाता है और फिर अपना असर दिखाता है। डॉक्टरों की माने तो कोडीन का ज़्यादा प्रयोग बच्चों और बड़ों को नहीं करना चाहिए। तो धन्यवाद। आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।